والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نساء النبي لستن أحد منكم واجب الاحترام سامعین محترم اللہ احکم الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحبوں اور عزیز ساتھیوں اج دا پروگرام جس دے اندر تسی حضرات تشریف فرما ہو اللہ دے حضور درد دل نا اے دعا فرمانا کہ اللہ ساڈے ساریاں دا اس مقام تے جمع ہونا اپنے دربار دے اندر مقبول و منظور فرمائے اور جس ذوق اور شوق دے نال اس پروگرام دا اہتمام و انتظام کیتا ہے اللہ اس کوشش کاوش نو بھی اپنے دربار دے اندر شرف قبولیت دے نال ہم کنار فرمائے دنیا دے اندر رب العالمین نے بڑے بڑے نیکوکار بڑے بڑے پرہیزگار بڑے بڑے متقی
ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਐਨੇ ਹੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇਕੋਕਾਰ ਔਰ ਮੁਤਕੀ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਉਨ ਮੁਤਕੀ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਔਰਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਜਿਸ ਔਰਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਿਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੇਰੀ ਤੇ ਤੇਰੀ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਉਮੁਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ। ਵੈਸੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਸਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਅਜ਼ਮਤ ਅਲੱਗ ਹੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਸ਼ਾਨ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਦੀਕਾ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਵੈਸੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਮੁਕਾਮ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਖੁਦ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਿਆਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਤੇ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸਿਮਾਤ ਫਰਮਾਨਾ। ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ, ਸੋਨਿਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਬੂਵਤ ਚੋਂ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਓ, ਯਾ ਨਿਸਾ ਅਨਬੀਏ ਲਸਤੁਨਾ ਮਿਨ ਆਹਦਿਨ। ਐ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਲਈ ਸਲਾਮ, ਆਪਣੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ, ਆਪਣੀਆਂ ਅਜ਼ਵਾਜੇ ਮੁਤਾਹਰਾਤ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ। ਐ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕਾ ਕੀ ਪੈਗਾਮ ਤੇਰਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਆਮ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਮ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ। ਇਹੋ ਗੱਲ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਕਿ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਉਹ ਔਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਹੀ ਨਾ, ਜਿੰਝ ਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਿੰਝ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੁਹਾਡੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਉਂਝ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਜਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈਖ ਕੋਈ ਮੁਫਤੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਖੇ, ਕੋਈ ਜਮਾਤ ਦਾ ਬੜਾ ਖਤੀਬ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਖੇ, ਜਨਾਬ ਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਤਾਲੁਕ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਤਾਲੁਕ ਕਿਸੇ ਔਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਝ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਜਿੰਨੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਔਰ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਉਹਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਉਹਦੀ ਅੱਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। 73 ਚੱਕ ਜਿਆ ਬਾਸੀਆ ਇਰਦਾ ਗਿਰਦ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆ ਕਿਤਾਬ ਸੁਨਤ ਦਿਆ ਪਰਵਾਨਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਬੀਵੀਆਂ ਦੀ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੋਏਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਬੀਵੀਆਂ ਦੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੇ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਆਮ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਤੇਰੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਆਮ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬੀਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਸ਼ਾਨ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਾਹ ਕੀਤਾ ਉਹ ਮਾਂ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬੀਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਵਫਾਤ ਪਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਰਵਾਇਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ
कि हजरत खतीजा दी वफात दे बाद पहला निकाह हजरत सौदा दे नाल कीता है। ते बाज रवायतात दे अंदर ए हुंदा है कि पहला निकाह हजरत आयशा दे नाल कीता है मां खतीजा दी वफात दे बाद। बाज रवायात दे अंदर हजरत सौदा दा जिक्र आउंदा है और बाज रवायात दे अंदर हजरत आयशा दा जिक्र आउंदा है। मेरे पाक पैगंबर सलाम दी बीवी फौत हो गई है खतीजा, ते घर दे हालात जरा मुनासिब ना रहे, घर दियां जिम्मेदारियां नबी अली सलाम दी अदा करदे ने और बार तबलीक दा काम भी करदे ने। ना पैगंबर ने बार दावत दा काम भी करना है, रब दे तौहीद दा पैगाम भी लोगां तक पहुंचाना है, रब दा मैसेज भी लोगां तक पहुंचाना है, रब्बुल आलमीन दी शरीयत भी लोगां तक पहुंचानी है, ते घर दी जिम्मेदारियां भी मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने अदा करनिया ने। छोटी जी उम्र हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा इन्हां दियां भी जिम्मेदारियां मेरे पाक पैगंबर सलाम ने अदा करनिया ने। ते सहाबा मशवरा देंदे ने, आका सोने तुसी निकाह कर लो, ते मेरे पाक पैगंबर सलाम सैयदा आयशा दे नाल निकाह फरमा लेंदे ने। बीबी आयशा हुण मेरे पाक पैगंबर सलाम दी ज़ौजा मोहतरमा बन गई है, मेरे पाक पैगंबर सलाम दी बीवी बन गई है। ते उम्र दे अंदर ना सैयदा फातिमा बड़िया ने, मां आयशा छोटियां ने, लेकिन इन्हां दा आपस दे अंदर हुण बेटी ते मां वाला रिश्ता बन गया है। ते एक दिन वेड़े दे अंदर मां धी बैठियां ने, ते दोवें गल्लां करदियां ने पईयां। हजरत फातिमा फरमान लगियां, ए अम्मा आयशा ए ते दसो शान तुहाडा बहुता है के शान मेरा बहुता है। कहन लगियां आयशा ए ते जरा दसो के शान तुहाडा बहुत आया के शान मेरा बहुत आया। मैं मुहम्मद मुस्तफा दी बेटियां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तू अबू बकर सिद्दीक दी बेटियां। ते हजरत आयशा फरमान लगियां, ए बेटी फातिमा जिथो तक इस बात का ताल्लुक है ते तू हजरत मुस्तफा दी बेटी है ते मैं अबू बकर दी बेटी हाँ। इथों तक ते गल ठीक है कि मैं लखा अबू बकर कुर्बान करते हैं अपने पाक नबी दी अजमत तो, लेकिन एक बार तू हजूर दी नहीं सुनी कि मेरे आका ने फरमाया है कि जदों कल कयामत का दिन होएगा हर नेक औरत हर जन्नती औरत अपने शोहर दे नाल जन्नत जाएगी। ते फातिमा ए तू गल क्यों नहीं सोचती है कि जदों कल कयामत का दिन होएगा तेरा हाथ अली दे हाथ विच होएगा, तेरा हाथ हैदर करार दे हाथ विच होएगा, तेरा हाथ अली अल मुतजा दे हाथ विच होएगा, ते मेरा हाथ मुहम्मद मुस्तफा दे हाथ विच होएगा। वाह अम्मा मैं तेरी अजमत तो कुर्बान जावा, तेरी मैं रिफत तो कुर्बान जावा, क्या अजमता रब्बुल आलमीन ने मां आयशा नू अता फरमाइया ने, क्या शाना मां आयशा नू अता फरमाइया ने। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा दे जड़ा हार वाला वाकया है ना, ये एक तू कई मरतबा पेश है, दो दफा पेश आया ये वाकया। एक दफा सफर तू वापसी दिया ना हार गुम हो गया है, ते हार से आपा तलाश कर देने पै, उधरों नमाज का वक्त हो जाता है, हार नहीं मिल रहा, पानी भी कोई नहीं, ते नमाज का वक्त करीब आ रहा है, सहाबा इकराम परेशान ने। अबू बकर सिद्दीक नू गुस्सा आया कि आयशा का हार गुम हो गया है, सहाबा परेशान ने, नमाज का टाइम हो रहा है, ते वसू करने वास्ते पानी कोई नहीं, गुस्सा बड़ा चढ़िया। ते गुस्से की हालत दे अंदर खैमे दे अंदर तशरीफ ले आंदे ने, ते आके की वेंदे ने क
के अल्लाह दे प्यारे नबी लेटे ने ते गोद सिद्दीका दी वेच लेटे ने अंज मां जी दी गोद पाक ते अंदर मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने अपना सर मुबारक रखिया होया। वाह इस खानदान दी अजमत तो मैं कुर्बान जावा, इस खानदान दी इज्जत तो मैं कुर्बान जावा। ओ गार दा मौका ते गोद सिद्दीक दिए, आज ऐसा मौका आया है के गोद सिद्दीका दिए ते सर मुस्तफा दाए। गार दे अंदर गोद अबू बकर सिद्दीक दिए ते सर मेरे मुस्तफा दाए। आज गोद सिद्दीका बेटी दिए ते सर मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम दाए। हजरत अबू बकर नु गुस्सा चढ़िया, इंज आयशा सिद्दीका दे ठुड्डा मारदे ने, आंदे ने नमाज दा वक्त हो गया है, पानी कोई नहीं है, नमाज दा वक्त हो गया है, टेंशन वधदी जा रही है, तू हार गवा के बैठी है, परेशानियां वधदियां जा रही है। ते मां जी अर्ज करदियां ने, मैनू तकलीफ ते बड़ी होई, दर्द ते मैनू बड़ी होई, पर मैं लत नहीं खलाई किते मेरे महबूब दे आराम विच खलल ना आ जाए। और किते अबू बकर अड्डी नहीं हलांदा, सप डंग मारदा है पिया, किते अबू बकर अपनी लत नहीं हलांदा के महबूब दे आराम विच खल ना आ जाए। आज अबू बकर दी बेटी अपनी लत नहीं हिला रही किते आका दे आराम विच खलल ना आ जाए। अबू बकर तेरे मैं खानदान दी अजमत तू कुर्बान जावा। हजरत अबू बकर फरमान लगे, पानी कोई नहीं, परेशानी वधदी जा रही है, तू हार गुम करके बैठी है, ते इस खानदान दी क्या अजमत है। कुरान नाजल हो जांदा है, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ते कुरान उतरिया, फा इल्लम तजिदल मा फतयम्मा मुसईदा। सोनिया ऐलान कर दियो, अपने परवानिया नू दस दियो, जदों पानी ना होवे पाक मट्टी नाल तयम्मुम करके नमाज पढ़ लो, मैनू इंज दी भी मंजूर है। पाक ते साफ मट्टी नाल तयम्मुम करके नमाज पढ़ लवो, मैनू इंज दी भी मंजूर है। वाह आयशा मैं तेरी अजमत तो कुर्बान जावा, मां आयशा मैं तेरी रिफत तो कुर्बान जावा। हार तेरा गुम होया, मसला तेरा बनया है, कयामत तक आन वाले इन मोमना दा मसला हल हो गया है, के जदों पानी ना होवे पाक मट्टी नाल तयम्मुम करके ते नमाज पढ़ लिया करो। मेरे पाक पैगंबर सलाम ने अपने घर के अंदर बड़िया नरमियां रखिया ने, बड़िया नरम तबीयत दे नाल रहिंदे, ये नहीं कि हर वेले डांग चुकी फिरदे ने, हर वेले गुस्सा ही करते रहिंदे ने। मेरे पाक पैगंबर सलाम एक दिन घर तशरीफ ले आ, फरमाते ने आयशा मेरे नाल दौड़ लाएंगी, दौड़ लगाएंगे मेरे नाल। ते हजरत ऐशा अर्ज कर दी ने, आका सोने क्यों नहीं मैं दौड़ लावांगी। दौड़ लगाई है ते मां आयशा अगे निकल जांदियां ने, फिर एक जिंदगी दे अंदर मौका आया। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरमांदे ने, आयशा मेरे नाल दौड़ दा मुकाबला करेंगी। आज फिर मुकाबला होया, पहली बार हजरत आयशा जित गईयां ने, आज मेरे मुस्तफा अगे निकल गए ने। ते मेरे आका फरमांदे ने, आयशा पहला वाला साहब बराबर हो गया, हुण नवे सिरे सही है। यानी मेरे पाक पैगंबर इस्लाम अपने घरदियां नाल किंज नरमी करदे ने, अपने घरदियां नाल किंज प्यार करदे ने, किंज उन्हां दी इज्जत ते एहतराम करदे ने। ते हत्तर चक दे आबासिया, इर्द गिर्द तो आन वाले किताबो सुन्नत दिया परवानिया। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम अपनिया बीवियां दे अंदर इंसाफ करिया कर दे, उन्हां दियां वारियां मुकर्र करिया कर दे। मां जी आयशा बयान कर दियां ने, एक रात दा सन्नाटा है, पाक पैगंबर इस्लाम मेरे घर दे अंदर तशरीफ फरमाने, वारी मेरी है ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम मेरे हुजरे दे अंदर तशरीफ फरमाने। मैं किवें नहीं आ के अल्लाह दे नबी उठे ने,
आपने दरवाजा खोले है, अपनी चादर चुकी है, हौली जी दरवाजा बंद किया ते निकल जांदे ने। मेरे ज़हन दे अंदर शैतान ने ख्याल पा दिता कि आयशा वारी ते तेरी है, कितने अल्लाह दे नबी और बीवी दे घर ते नहीं जा रहे। ते हजरत आयशा बयान कर दिया ने, मैं भी अपने बिस्तर तो उठी हाँ ते आप ते पीछे पीछे जानी आ पई। मैं कि वेखे कि अल्लाह दे नबी जन्नतुल बकी दे विच पहुंचे ने, गरकतुल बकी दे विच पहुंचे ने, ते फौजुदा इंसाना वास्ते दुआए मगफरत कर दे। नबी नू जदो पता लगे है कि उम्मत नू माफी मिलती है पई, उम्मत नू माफी मिलती है पई, ते नबी ने अपनी बीवी की मुहब्बत नू छड़े है, नबी ने अपने बीवी के बिस्तर नू छड़े है, प्यार नू छड़े है, अद्धी रात दा सन्नाटा है, उम्मत दी खातर जन्नतुल बकी दे अंदर पहुंचे ने। आज उम्मत दा हौसला है कि उस नबी दी सुन्नत दा हया नहीं कर दी, उस नबी दी सुन्नत दा मजाक उड़ान दी है। मैं कई ऐसियां मसालां पेश कर सकना कि रफलिया दैन करना मेरे पाक पैगंबर ली सलाम दी सुन्नत है, एदा मजाक उड़ाया जांदा के नहीं उड़ाया जांदा, सीने ते हाथ बनना मेरे पाक पैगंबर ली सलाम दी सुन्नत है, एदा मजाक उड़ाया जांदा के नहीं जांदा, आमीन उच्ची कहना मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम दी सुन्नत है, एदा मजाक उड़ाया जांदा के नहीं जांदा। मैं ना रब दा वास्ता ही मेरे मुस्तफा दी फरमान दा मजाक ना उड़ाया कर, कुरान दा मजाक ना उड़ाया कर। जालिमा कल क्यामत दे दिन रब दे दरबार दे अंदर अगर तेरे कोलों पूछ लिया गया ते जवाब की देने का। दुआ करो अल्लाह सानू कुरान नू भी सीने लान दी तौफीक अता फरमाए और मुस्तफा दा फरमान भी सीने लान दी तौफीक अता फरमाए। मां जी बयान कर दिया ने, मैं वेखिया ना कि अल्लाह दे नबी ते दुआ कर देने पे, ते जदों आप वापस पलटे मैं भी आप दे अगे अगे दौड़ लगा दीती है। आप दे घर पहुंचन तू पहला मैं बिस्तर से आके लेट जानी हाँ, ते मैं मेरा दावा है अल्लाह दे नबी नालों दुनिया दे अंदर बड़ा दानश्वर भी कोई ने, बड़े बड़े समझदार इस दुनिया ते लोग आए, बड़े बड़े दना दुनिया ते आए, बड़े बड़े दानश्वर आए, तिहत्तर चक वाले मेरा दावा है अल्लाह ते नबी नालों बड़ा समझदार भी कोई ने, मेरे आका मसला समझ जांदे ने, मेरे आका पुछदे ने आयशा की वजह है तेनू सा क्यों चढ़िया होया है, आयशा गल की है तेनू सा चढ़िया सा तेरा फुलिया होया है। ते मां जी आंदियां ने पहला ते मैं मसले नू छुपान दी कोशिश कीती है कि अल्लाह दे नबी नू ना ही पता लगे, ते मेरे आका फरमांदे ने आशा अगर तू मैनू मसले दी हकीकत तू आगाह नहीं करेंगे, अगर तू मैनू मसला नहीं दसेंगे ते रब मैनू वही करके दस देगा। ते हजरत आयशा अर्ज कर दिया ने आका सोनिया जदो तुसी इस घर दे अंदरों निकले हो ना, तुसी अपनी चादर चुकी है दरवाजा खोले है ते बाहर निकल गए हो ना, मेरे दिल दे अंदर शैतान ने एक ख्याल पैदा कर दिता है ऐशा वारी तेरी है ते अल्लाह दे नबी किसे और बीवी दे घर जा रहे ने, अल्लाह दे नबी किसे और बीवी दे कोल जा रहे ने, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरमान दे ऐशा तू के समझे कि अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल तेरे हक विच डाका मारनगे, तेरा हक खानगे, ते हत्तर वाले इर्द-गिर्द तो आन वाले किताब सुन्नत दे परवानियां। इत्थे जेड़ी मैं एक गल समझाना चाहना वा, जेड़ा नुकता तेरे ज़हन दे अंदर मैं बिठाना चाहना वा, ओ ए वे के हक ते नबी ने भी अदा करने ने, जिम्मेदारियां ते नबी दे जिम्मे ने,
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਨਬੀ ਨੇ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਇਹ ਆਪਨੇ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਤੇਰੇ ਹੱਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡਾਕਾ ਮਾਰਨਗੇ? ਪਰਵਾਨਿਆ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਏ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਤਕਸੀਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਅਗਰ ਤਕਸੀਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਸੀਰਤ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਿਆ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ? ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਇਸ਼ਾ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ। ਜ਼ਾਹਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਜੋਗਾ ਹੈ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਇਨਸਾਫ ਕਰਨਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਬਰਾਬਰੀ ਕਰਨਾ ਵਾਂ, ਪਰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਦਿਲ ਤੇ ਮੇਰੇ ਇਖਤਿਆਰ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨੇ, ਦਿਲ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਸ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨੇ। ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਜਿਹੜਾ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰਫ ਹਰ ਵਕਤ ਲਪਕਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਵਾਂ। ਔਰ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਇਸਲਾਮ ਸਿੱਦੀਕਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਵੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਉਦਨ ਭੇਜਦੇ ਜਿੱਦਣ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕਾ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਬੀਵੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਸਿਹਾਬਾ ਉਦਣ ਹੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ ਜਿੱਦਣ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਨਾ ਹੀ ਰਹਿ ਸਕੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਕਾ ਸੋਨਿਆ ਲੋਕੀ ਉਦਣ ਹੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ, ਲੋਕੀ ਉਦਣ ਹੀ ਖਾਣੇ ਪਕਾ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ ਜਿੱਦਣ ਤੁਸੀਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਘਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਆਕਾ ਸੋਨਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਕਿ ਦੀਗਰ ਬੀਵੀਆਂ ਦੇ ਘਰ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ ਉਦਣ ਵੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਤਾਹੀ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ, ਉਦਣ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਬੰਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਘਰ ਹੋਵਾਂ ਉਦਣ ਤੋਹਫ਼ੇ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ, ਉਦਣ ਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਮੈਨੂੰ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਤੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਦੀਗਰ ਬੀਵੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਤੇ ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਤੂੰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਕਹੋ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਹੋਵਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਤਹਾਈ ਭੇਜ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਭੇਜ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ, ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ, ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਕਿਆ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ, ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਕਿਆ ਰਿਫਤ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਮ ਦੇ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ, ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਤਲਕ ਕਲਾਮੀ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਪਿਆਰ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਮੁਹੱਬਤ ਬਹੁਤੀ ਹੋਏ, ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਕੁਝ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਪਿਆਰ ਜੋ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਮਾਂ ਜੀ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ
कहन लगियां अल्लाह दे नबी सही सही गल करे आजे सही सही गल करे आजे ते हजरत अबू बकर नू गुस्सा आ जांदा है। सिद्दीका कैनात नू थप्पड़ मार देंदे ने आंदे ने आयशा अल्लाह दे नबी अगर सही नहीं कहनगे अल्लाह दे नबी हक बयान नहीं करनगे। कौन ऐसा बंदा है और कौन हो सकता है जेड़ा सही बयान करे। माँ आयशा तेरी क्या अजमत है, तेरी क्या शान है, क्या तेरा मुकाम है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम सिद्दीका कायनात दे नाल कितनी मुहब्बत कर दे, कितना प्यार कर दे। एक दफा ना मस्जिद नबवी दे अंदर हबशी लोग ने ओ जंग दा समान जेड़ा होंदा है ना तीर तलवारां जिहाद की तैयारी करते ने पै, जिहाद की मशक करते ने पै। अज साडी बदबख्ती असा मुसलमाना जिहाद भी छड़ दिता, जिहाद की तैयारी कोई नहीं, कभी मशक नहीं की। साडे नौजवान फजूल कम्मां दे अंदर पै गए ने, टीवी ड्रामिया दे ही होके रह गए ने। असा कभी ज़हन दे अंदर सोचिया ही नहीं कि जिहाद भी इस्लाम के अंदर फर्ज है, जिहाद भी करना चाहिए। असी तो कभी सोचिया ही नहीं। हबशी नौजवान ने मस्जिद नबवी के अंदर जिहाद की मशक करते ने पै, दुश्मना ना लड़न दी मशक कर देने पै। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम इन्हां नूं वेंद देने पै। ते मेरे आका वेखी जांदे ने ते मुस्कुराई जांदे ने। ते मां जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप दे पिछे खड़िया ने, आप सिद्दीका कायनात भी वेंदियां पईयां ने। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम भी वेख रहे ने, मियां बीवी दोवें जंगी मशक वेंदे ने पै। पता चलदा है कि इन्हां मियां बीवी दा आपस दे अंदर कितना प्यार है, इस मियां बीवी दा इस जोड़े दा आपस दे अंदर कितना प्यार है। और मां सिद्दीका दे नाल मेरे पाक पैगंबर इस्लाम कितनी मुहब्बत कर दे। ते हत्तर चक दे अब्बासिया इरदा गिरत तो आन वाले किताब सुन्नत दे परवानिया इतनी मुहब्बत कर दे के जिस बर्तन दे अंदर सिद्दी काए कायनात पानी पींदियां। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम उथों पानी पींदे जिथे सिद्दी काए कायनात दे होट लगे हुंदे। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम जदों खाना खांदे मेरे पाक पैगंबर गोश्त वाली हड्डी नूं उथों मूंह रखदे जिथे सिद्दीका कायनात ने रखिया हुंदा। मां आयशा तैनू रब ने किन्नियां अजमतां अता कीतियां ने, तैनू रब ने किन्ना प्यार कीता है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने कितनी मुहब्बत कीती है। एक दिन ना मां जी आयशा सिद्दीका दा घर है ते मेरे पाक पैगंबर सलाम तशरीफ फरमाने, जे मेरे आका सिद्दीका दे नाल इन्ना प्यार करते ने, जे मेरे आका अपनी जान सिद्दीका तो नछावर करते ने, जे आका इन्नी मुहब्बत करते ने, ते हजरत सिद्दीका भी ते अपनी जान कुर्बान कर दिया ने, अपने महबूब के नाम तो अपनी जान मारन वास्ते तैयार ने। एक दिन मेरे आका इन्हों के घर के अंदर तशरीफ फरमाने ते किसी बीबी ने ना किसी बीवी ने तोहफा भेजिया, खाना प्याले दे अंदर भेजिया ते सौंकड़ा सौंकड़ा ही होंदिया ने। मां जी आयशा नूं बर्दाश्त ना होया कि घर मेरा है, वारी मेरी है, मुस्तफा मेरे कोल बैठे ने, ते और कोई बीवी तोहफा भेजे गैरत बर्दाश्त नहीं करेगी। मां आयशा ने प्याला तोड़ दिता है ते मेरे मुस्तफा मुस्कुरा पैंदे ने। मेरे आका ने जल्दी नाल खाना समेट आए, मेरे आका ने खाना कट्ठा किया है। आयशा दे घर विचों एक और प्याला चुके है ते लैके आन वाली लौंडी खादम गुलाम नूं वापस कर दे यानी सिद्दीका भी ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे नाल इतनी मुहब्बत कर दिया ने। सिद्दीका भी मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे नाल इतना प्यार कर दिया ने। और जो कोई घर के अंदर मामला हुंदा वेंदियां रहिंदियां
शाम नू जदों अल्लाह दे नबी आउंदे ना ते अल्लाह दे नबी नाल मुहब्बत वालियां गल्लां करदियां, अल्लाह दे नबी नाल प्यार वालियां गल्लां करदियां। ए नहीं आका सोने इंज है परेशानी आ गई आ, अज इंज हो गया, अज इंज हो गया, परेशानी वालियां गल्लां नहीं, मेरे मुस्तफा अली सलाम दे नाल प्यार मुहब्बत वालियां गल्लां करदियां ने। एक दिन मां जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान कर दिया ने कि मेरे पाक पैगंबर इस्लाम घर तशरीफ ले आए तो मैं आप नू दस रही हूं, आका सोने आज मैं एक अजीब ही मंजर वेखे है, आज एक अजीब ही कैफियत वेखी है। मेरे आका फरमांदे ने आशा की वेखे आए, अर्ज कर दिया ने महबूब सोने मेरे दरवाजे ते एक साइला औरत आई है, मेरे दरवाजे ते एक चुप करो यार तमाशा ना बनाया करो गल का, मेरे दरवाजे ते एक साइला औरत आई है, उन्हें आके सवाल कीता ते मैं पूरे घर दे अंदर नजर दौड़ाई है, पूरे घर दे अंदर मैनू कोई चीज नहीं मिले सवाए दो खजूरा दे, दो खजूरा मिलिया ने ते हत्तर चक वाले इर्दा गिर्द तो आन वाले किताब सुन्नत या परवाने कदी गौर कीते कदी इस बात नू अपने ज़हन दे अंदर सोचया कर, ओ एक ही दा कर रे ए इमामुल अंबिया दा कर रे, एक ही दा कराना है ए दुआ जहाना दे सरदार दा कराना है। अगर मेरे आका अली सलाम चांदे तेरा बकोलू दुआ फरमांदे अर्शा वाले आ ए पहाड़ मेरे वास्ते सोने दे बना दे, दुनिया दिया दौलता मेरे कदमा दे अंदर ढेर कर दे। अगर मेरे आका चांदे ते रब कोलू दुआ कर दे ला दुनिया दिया दौलतां मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे कदमां विच ढेर कर देंदा, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे कदमां ते निछावर कर देंदा। पर मेरे आका अक्सर दुआ करया कर दे सन, मेरे आका अली सलाम फरमाया कर दे सन, अल्लाह मैनू जिंदगी देवी ते मस्कीना वाली देवी, अल्लाह मैनू मौत देवी ते मस्कीना वाली देवी। अज घर की कैफियत की है, साइला औरत ने सवाल किया ते मां जी बयान कर दिया ने आका सोनिया दो खजूरा तू अलावा घर के अंदर तीजी शै कोई नहीं, तीजी शै कोई नहीं, मैं दो खजूरा ले आके इस साइला दे हाथ ते रख दितियां ने, साइला दे हाथ ते रखियां ने एक दो खजूर, एक खजूर एक बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिती है, एक खजूर एक बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिती है, तीजी खजूर मैं देखे है कि ए औरत आप भी ते भुखी सी ना, तीन खजूर ने एक खजूर एक बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिती है, दूजी खजूर दूजी बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिती है, तीजी खजूर जेड़ी इस औरत दे कोले पान के ते खान लगी है, ते ए बच्चियां औरत दी तरफे वेंदियां ने, ते हजरत ऐशा बयान कर दियां ने मैं वेखे कि इन्ने उस खजूर दे भी दो टुकड़े कीते ने, एक टुकड़ा एक बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिता है, दूजा टुकड़ा दूजी बच्ची दे मुंह दे अंदर पा दिता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ऐशा प्यारी इस वजह दी कर करके अल्लाह ने उस औरत नू जन्नत ता फरमा दिती है। परवानिया कुरान दया एक ते इस हदीस तू ए पता चलता है कि मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे नाल सैयदा आयशा सिद्दीका ताहिरा मुताहिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हर गल प्यार मुहब्बत वाली करया करदे सन। और दूजा मसला ए मालूम हुंदा है कि जेड़ा बच्चा जेड़ा बंदा अपनी बेटियां दे नाल प्यार करदे अपनी बेटियां दे नाल मुहब्बत करदे ऐसे बंदे नू रब जन्नत अता फरमा देंगे। मेरे आका अली सलाम दा फरमान ए गिरामी जरा अपने पल्ले दे नाल
मन के ले जा अपने जहन दे अंदर जहन नशीन कर ले। मेरे आका अली सलाम फरमांदे ने जेड़े बंदे नू रब ने दो बच्चियां अता फरमाइया ने दो बेटियां रब ने दित्तियां ने ते उन्हां दी अच्छी खिदमत करदा है उन्हां दे नाल प्यार करदा है उन्हां दे नाल मुहब्बत करदा है उन्हां दी इज्जत एहतराम करदा है। मेरे आका फरमांदे ने ए बंदा जन्नत दे अंदर मेरे नाल इकट्ठा होएगा जंज दो उंगलियां ने। मेरे भाई मेरे बरादर अगर चाहना है कि जन्नत दे अंदर पाक पैगंबर इस्लाम दा साथ मिल जाए जन्नत दे अंदर मुस्तफा दा साथ मिल जाए फिर बच्चियां नाल भी प्यार करना होएगा जिंज बेटियां नाल मुहब्बत करना है जिंज बेटियां नाल लाड़ ते प्यार करना है इंज बेटियां नाल भी प्यार करना होएगा इंज बेटियां नाल भी मुहब्बत करनी होएगी। पता चलता है कि आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा मेरे पाक पैगंबर सलाम दे नाल मुहब्बत वालियां गल्लां करदियां ने। एक ओ भी वक्त आया हालात बदल गए ने नेमतां वाफर हो गईयां ने ते मेरे पाक पैगंबर सलाम दियां सारियां बीवियां आके मेरे आका अली सलाम दे गिरद जमा हो जांदियां ने सारियां सलाह करके आईयां ने आके मुतालबा करदियां ने आका सोनिया हुण ते हालात ही बदल गए ने हुण ते हालात बदल चुके ने कदियों वक्त होया करदा सी के साडे घर दे अंदर महीना महीना अग नहीं बलिया करदी सी साडा घर दे अंदर चुल्ला नहीं बलिया करदा सी आका सोनिया हुण ते हालात बदल चुके ने सानू भी जेवरात चाहिदे ने सानू भी कन्ना दे अंदर पान वास्ते जेवर दी जरूरत है बाजुआ दे अंदर पहनन वास्ते चूड़ियां दी जरूरत है सानू भी जेवर चाहिदे ते पैगंबर नू गवारा कर देने के घर माल पैगंबर दे अंदर पैगंबर दे घर दे अंदर दुनिया दा माल होए पैगंबर नू गवारा नहीं है क्योंकि मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी हदीस है मेरे आका फरमांदे ने नबियां दी विरासत कोई नहीं होया करदी नबियां दी विरासत इलम होया करदी है। कौन ने नबियां दे वारस नबियां दी विरासत की है नबियां दी विरासत इलम है ते उदे वारस कौन ने मेरे आका अली सलाम फरमांदे ने अल उलमा वारसतुल अंबिया अंबिया अलैहिम सलाम दी विरासत दे वारस जो उलमा ने अज उलमा अगर इस विरासत नु छड़ देन गए उलमा हक दा पैगाम नहीं पहुंचाणगे ते मैं पुछना चाहना वा कौन रब दे पाक पैगंबर इस्लाम दे इस विरासत नु अगे लैके टुरेगा कौन पाक पैगंबर इस्लाम दी इस विरासत नू अगे तकसीम करेगा। अगर समझ नहीं आई ते गल तेनू मैं सुनांदा जावां पाक पैगंबर इस्लाम दी हदीस सुन तक तेनू समझ आ जाए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु बयान कर देने एक चौक दे अंदर खड़े हो के ऐलान कर देंदे ने लोगो जाओ मस्जिद चद नबवी दे अंदर अल्लाह दे नबी दी विरासत वंडी जा रही है अल्लाह दे नबी दी विरासत तकसीम हुंदी है पई जाके तुसी भी अपना अपना हिस्सा ले लवो। लोग आए ने लोग अपनियां दुकानां छड़ के आ गए ने लोग अपने कारोबार बंद करके आ गए ने के आओ वे ने अल्लाह दे नबी दी विरासत वंड हुंदी है पई शायद सानू भी हिस्सा लभ जाए शायद सानू भी ओहदे विचों थोड़ा बहुत माल लब जाए। आके की वेंदे ने के मस्जिद नबवी दे अंदर चंद लोग बैठे ने अल्लाह रसूल दियां गल्लां करदे ने पै अल्लाह नबी दियां गल्लां हुंदियां ने पईयां लोग जाके आंदे ने अबू हुरैरा साडे नाल तू की मजाक कीता साडे नाल तू की अज ठट्ठा कीता तू ते आंदा सै के मस्जिद नबवी
दुनिया दे अंदर अल्लाह दे नबी दी विरासत वंड हो रही है। असीं वेख के आया कि कोई विरासत नहीं वंडी जा रही। हजरत अबू हुरैरा फरमान लग गया, फिर दसो ते सही की वेख के आए हो? कहन लगे असां ते सिर्फ इना वेख आए के चंद लोग बैठे ने ते अल्लाह रसूल दियां गल्लां कर देने पै, अल्लाह नबी दियां गल्लां हुंदियां ने पईयां। ते हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अनु फरमांदे ने, ओ एहो ही ते अल्लाह दे नबी दी विरासत, एहो ही ते अल्लाह दे नबी दा तरका है। अल्लाह दे नबी दा तरका च दाता कोई नहीं, अल्लाह दे नबी दा तरका दुनिया दा मालो मलाल कोई नहीं। अल्लाह दे नबी दी विरासत की है? नबियां दी विरासत इलम है, ते इस इलम दे विरासत दे वारस उलमा ने। आज उलमा इस जिम्मेदारी नू अदा करना, उलमा अदा करनगे, क्योंकि पहला ते एक नबी रब ने भेजे है। अगर जरूरत महसूस की थी है ते दूजा नबी भेज दिता है, अगर जरूरत महसूस की थी है ते इको वक्त दे अंदर किते रब ने तीन नबी भी भेजे ने। तिहत्तर चक वाले इर्दा गिर तो आन वाले किताब सुन्नत या परवाने। मैं तेरे कोलो एक सवाल करना चाहना वा, मैं तेरे कोलो प्यार मुखब्बत दे नाल पूछना चाहना वा कि हुण नबी ते आना कोई नहीं है, हुण किसे नबी ने कयामत तक कोई नहीं आना, क्योंकि मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दा फरमान है मेरे बाद नबी कोई नहीं। नबुवत दी इमारत दी आखरी एटम है, नबुवत मुकम्मल हो गई है, नबी ने ते आना कोई नहीं, हुण नबियां वाला काम कौन करेगा? ए मैं ते तू करांगे, क्योंकि रब्बुल आलमीन दा कुरान ऐलान करदा है, कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास व तअमुरून बिल मारूफ व यनहून अनिल मुनकर। ए उम्मत मुहम्मदिया, तुसी बेहतरीन उम्मत हो, जिहड़ा लोगां नूं नेकी दा हुक्म भी देंदे हो ते उहनां नूं बुराई तों रोकदे हो। मेरे भाई मेरे बरादर, दुआ करया कर अल्लाह सानू इस जिम्मेदारी नू अदा करन दी तौफीक अता फरमा देवे। मैं दस रहा सां कि नबी पाक अली सलाम दियां बीवियां आके इर्दागिर जमा हो जांदियां ने, आके अरस करदियां ने, आका सोनिया हुण ते हालात बदल गए ने, हुण ते वक्त बदल गया, सानू भी सोना ते चांदी चाहिए, सानू भी इदां दियां जरूरतां दी चीज है, सानू भी अता करो ना, सानू भी लैके दियो ना। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम गुस्से दे अंदर आ जांदे ने, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरमांदे ने, मैं एक महीने तक कर नहीं आवांगा। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम आला बाला खाने ते उत्ते तशरीफ ले जांदे ने, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी कैफियत की है, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी हालत की है। हालात पावे बदली गए ने, वक्त पावे बदली गया। हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान कर देने कि एक दिन अल्लाह दे नबी दे हजूर पेश होया, मैं की वेखिया हालात पावे बदल गए ने पर अल्लाह दे नबी दी कैफियत की वे? एक मोटी खजूर दी चटाई है ते दे उत्ते मेरे मुस्तफा अली सलाम लेटे ने। तिहत्तर चक वालिया, ओ नबी दा जिस्म जेड़ा रेशम तू भी ज्यादा नरम है ना। हजरत फारूक आजम अरज कर देने, आका सोने अखां डुल पईयां, रोण लग पैंदे ने, आका सोनिया ओ कैसर ओ किसरा ते रूम दे बादशाह, रब दे दुश्मन ते नौ फरमान ने, उहनां दे कुत्तियां वास्ते भी रेशमी बिस्तर ने। आका सोनिया, तुसी ते रब दे प्यारे महबूब हो ना, तुसी ते रब दे नबी हो ना, तुहाडे वास्ते इंज दे बिस्तर क्यों नहीं? ते जगां दे पीर अली सलाम फरमांदे ने, ऐ उमर प्यारिया, उहनां लई दुनिया है, उहनां नूं
रब ने दुनिया दे दिती है, आखरत दे अंदर उन्हां दा कोई हिस्सा कोई नहीं, ते साडे वास्ते रब ने जन्नत बनाई है कल क्यामत दे दिन, आखरत दे अंदर साडा हिस्सा रखिया होया है। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम उत्ते तशरीफ ले जांदे ने, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम अब अपने कमरे दे अंदर ने, 28वां दिन होया है रब दी तरफों फैसला आ जांदा है, रब दी तरफों पैगाम आ जांदा है, ऐ मेरे नबी अपनियां बीवियां नूं जमा कर ते मेरा फैसला सुना दे, अगर चांदियां ने कि इन्हां नूं दुनिया दा माल दौलत दिता जाए, इन्हां नूं दुनिया दी ज़ेबो ज़ीनत चाहीदी है, ते फिर इन्हां नूं माल दे के जुदा कर दिता जाए, इन्हां नूं माल दे के ते जुदाइयां पा दिओ ना। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम हुण मैं इत्थे जिहड़ी गल समझाना चाहना वा कि मां आयशा दे नाल कितना प्यार है, मां आयशा सिद्दीका दे नाल कितनी मुहब्बत है, 29वां दिन ने ते मेरे आका सिद्दे तशरीफ थले ले आए ने, किसे और बीवी दे घर नहीं गए, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम सीधा आयशा दे घर गए ने, मेरे आका इस्लाम ने जाके सलाम बुलाया है, ते मेरे आका फरमांदे ने आयशा प्यारी है मैं एक फैसला रब दा लेके आया वा, मैं एक फैसला सुनाना चाहना वा, ते अपने अब्बू अम्मी दे नाल सलाह करके मैनू जवाब देवी, पाक नबी दे ज़हन दे अंदर ए होएगा, आयशा दी उम्र थोड़ी है, आयशा दी उम्र अजे थोड़ी है, किते आयशा जज्बात दे अंदर आके दुनिया दी दौलत ना मंग लवे, किते आयशा जज्बात अंदर आके दुनिया दी दौलत नूं ना कबूल कर ले, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी बीवी हजरत आयशा सिद्दीका अर्ज कर दियां ने, महबूब सोनिया तुहाडी गल दा जवाब ते मैं बाद दे अंदर देवांगी, पहला मैनू जरा एक गल दा जवाब ते दियो ना, कि तुसां आखिया सी तुसां इरशाद फरमाया सी कि मैं एक महीना पूरा घर नहीं आवांगा, आका सोनिया दिन 29 होए ने ते तुसी घर तशरीफ ले आए हो, ते हत्तर चक वाले इर्दा गिर्द तो आन वाले किताब सुन्नत दे परवाने, पता चलदे कैलेंडरां दा दौर नहीं, मोबाइल दा दौर नहीं, रेडियो ते इंटरनेट दा दौर नहीं, पता चलदे सिद्दीका ने महबूब दी जुदाई दे अंदर उंगलां ते गिन गिन के 29 दिन गुजार दिते ने, ते मेरे आका फरमांदे ने आयशा महीना कदी 29 दा हुंदा है, इस्लामी महीना कदी 30 दा हुंदा है, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरमांदे ने आयशा रब दा फैसला एवे कि अगर तेरियां बीवियां दुनिया दा माल नूं पसंद कर दियां ने, अगर तेरियां बीवियां दुनिया दी दौलत पसंद कर दियां ने, ते दौलत इन्हां नूं दिओ ते इन्हां नूं जुदा कर दिता जाए, इन्हां दे नाल जुदाइयां पा लो, ते मेरे आका फरमांदे ने आयशा प्यारी है सोच समझ के जवाब देवी, अपने मां बाप नाल सलाह करके जवाब देवी, मेरे पैगंबर नूं पता है कि मां बाप कदी अपनी औलाद दा बुरा नहीं सोचदे, और चले नौजवान ने जड़े आंदे ने मेरी मां मेरा घर वसन नहीं देंदी, मेरा बाप मेरा घर वसन नहीं देंदा, मेरी मां मेरा घर उजाड़ दिए, मैं रब दा वास दे के कहना चाहना इंज दे बुरे अल्फाज ना बोलिया कर, वालिदैन नाल दुनिया दे अंदर बढ़ के तेरा खैर खा कौन हो सकता है, तेरा खैर खा तेरे नाल मुहब्बत करने वाला और केड़ा हो सकता है, इंज दे लफ्ज ना बोलिया कर। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आयशा अपने अब्बू नाल सलाह कर, अपनी अम्मी नाल सलाह करके फिर मैनू दसियां, ते मां जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जेड़ा जवाब दिता, अर्ज कर दियां ने महबूब सोनिया मैं दुनिया दे
दिया सारिया दौलतां तुहाडी जुत्ती तो कुर्बान कर दें। बाबू बसोनिया ये भी वाला गल है, माँ बाप दे नाल सलाह करने वाले है, ये केड़ी गल है वाला वालदैन दे नाल मशवरा करने वाले है। सोनिया मैं ते तुहानू ही पसंद करांगे, सोनिया मैं ते तुहाडे नाल ही मुहब्बत करनी आ, तुहाडे नाल ही प्यार करनी आ। आशा दी क्या अजमत है, क्या शान है हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम जदों जंग ते जाया कर दे अपनी बीविया दे दरमियान कुर्रा अंदाजी करया कर दे, कुर्रा पाया कर दे। एक जंग दा मौका है ग़ज़वा बनी मुस्तलिक, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे सफर दी साथी में हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वापसी दा प्रोग्राम जंग तू बने, वापसी दे प्रोग्राम बन गए ने। एक जगह ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने पड़ाव किया, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम रुक जांदे ने, ते मां जी आयशा सिद्दीका रात दे सन्नाटे दे अंदर अपने ऊंट तू नीचे उतरियां ने, कज़ाए हाजत वास्ते चलियां जांदियां ने, ते मां जी दा हार गुम हो जांदा है। काफले वाले ने ओहो दा चुके ते ऊंट दे अंदर उत्ते रख दित्ते, उन्हां नूं पता ही कोई नहीं के मां जी दे अंदर मौजूद ने के कोई नहीं मौजूद है। ऊंट रख दिता है, ऊंट दे उत्ते हौदज रख दिता है, ते मेरे मुस्तफा अली सलाम कूच कर जांदे ने, मेरे मुस्तफा अली सलाम चले जांदे ने। मां जी आके वेंदियां ने के काफला ते कदों दा निकल गया है, मां जी नूं पता है के पाक पैगंबर अली सलाम सुफवान बिन मुअत्तल दी ड्यूटी लगांदे ने, ओह काफले दे पिछे पिछे रहिंदा है। अगर काफले वालियां दी कोई गिरी कोई चीज मैदान दे अंदर रह जावे, जिथे पड़ाओ कीता है उथे अगर कोई चीज उन्हां दी डिग पवे ते ओह वापस चादर लेट चादर ले सौ जाने चेहरे तू चादर जरा पिछे हट जाती है, पर्दे दी आयात नाजल हो तू पहला सियाबा इकराम ने अज़वाजे मुतहरात नू वेख्या ते है ही सी ना, ते हजरत सुबान बिन मुअत्तल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हो की वेंदे ने के मां जी लेटियां होईयां ने, ते वेख के पढ़दे ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ते मां जी दी नींद खुल जांदी है, ए सवारी बठा देंदा है, मां जी उत्ते सवार हो जांदियां ने, ते सुफियान बिन मुअत्तल ने मुहार पकड़िए ते आ रहे ने। अगे वेखिया की है के मुसलमाना दे अंदर अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक में मौजूद है, अपने साथियों नू अखां अखां दे नाल इशारे करदा है, ओ वेखे ना आयशा सुफियान बिन मुअत्तल दे नाल कल्ली आ रही है, जेनी चंगी हुंदी ते पिछे क्यों रह जांदे, मैं ना बदबख्ता तेरी जुबान गुंग क्यों ना हो गई, लफज आखण तू पहला तेरी जुबान नू फालच क्यों ना पै गया, ए गल आखण तू पहला तू जमीन दे अंदर क्यों ना गड़ गया, ए गल आखण तू पहला तू जमीन दे अंदर क्यों ना दफन हो गया। ओए पापिया तेनू घर लब्बाए ते मेरे मुस्तफा दा ही लब्बिया है, तेनू बदनामियां लाण वास्ते घर लब्बाए ते मेरे मुस्तफा अली सलाम दा लब्बाए। हुण मदीने दे अंदर मां जी दे खिलाफ तूफान बदतमीजी बरपा हो गया, मां जी दे खिलाफ लोग तरह तरह दियां गल्लां करदे ने, ते मां जी नूं इस बात दा पता ही कोई नहीं के मेरे खिलाफ इंज इंज दियां गल्लां हुंदियां ने पईआं, मेरे खिलाफ इंज इंज दे प्रोपोगंडे हुंदे ने पै। मां आयशा नूं पता ही कोई ने, मां जी नूं बुखार हो जांदा बीमार हो जांदियां ने, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम तशरीफ ले आउंदे ने, मेरे आका अली
इस्लाम पुछदे ने बीमार दा की हाल है, मरीज दा की हाल है। इस तू पहला ते मेरे आका इस्लाम दा ये अंदाज कोई नहीं, मेरे आका आयशा दे नाल इतनी मुहब्बत कर दे, अजे भी आयशा नू पता कोई नहीं के वजह की है, असल मामला की है के मां जी बीमारी दे आलम दे अंदर बाहर निकलन ते पता चले पता ही कोई नहीं कि मदीने दे अंदर लोग गल्ला कर देने पै। एक दिन मां जी आयशा उम्मे मिस्ता दे नाराज सन्नाटे दे अंदर कजाए हाजत वास्ते निकलियां ने ते उम्मे मिस्ता नू ठोकर लग जांदी है, उम्मे मिस्ता नू ठोकर लगी है ते ओ मिस्ता नू बुरा भला कहण लग पैंदी है, मुस्ता मिस्ता नू गालियां कढ़दी है पई ते मां जी अर्ज करदियां ने ऐ उम्मे मिस्ता मिस्ता नू गाला क्यों कढ़नी है, मिस्ता नू बुरा क्यों कह रही है ते उम्मे मिस्ता आखन लगी ऐ ऐशा भोली है तेनू ते किसे गल दा पता ही कोई नहीं, तेनू ते किसे बात दी खबर ही कोई नहीं है, तेनू नहीं पता के तेरे उत्ते ऐ इल्जाम लग चुके ने, तेरे उत्ते ऐ तोमतां लग चुकियां ने ते हजरत ऐशा दे ते पैरा थलो जिवें जमीन ही निकल गई है, फौरन घर आईया ते समझ जांदियां ने के ए होई वजह के अल्लाह दे नबी कदी ऐश कह के बुलाया कर दे, कदी अल्लाह दे नबी खुमैरा कह के बुलाया कर दे, आज ए होई वजह के अल्लाह दे नबी कमरे विच हुंदे ने दरवाजे ते खलो के सिर्फ ए ना पुछदे ने बीमार दा की हाल है, मरीज दा की हाल है। ते हजरत सिद्दीका अर्ज कर दियां ने आका सोनिया अगर तुसी मैनू इजाजत दो ते मैं अपने बाबा दे घर चली जावां, अगर तुसी मैनू इजाजत दो परमिशन दो ते मैं अपने बाप ते अबू बकर दे घर चली जावां। मेरे आका फरमांदे ने आयशा तेनू इजाजत ने, आयशा तू जा सकनी है। हजरत आयशा सिद्दीका रसी अल्लाह तआला अनहा ने एक गुलाम नू नाल लिया ते अल्लाह दे पाक पैगंबर इस्लाम दे अपने बाबा अबू बकर दे घर चलिया जांदियां ने। मेरे आका दी कैफियत वे परेशानी दा आलम वे, कदी मेरे आका अबू बकर नाल मशवरा कर देने, डुब मरन दा मुकाम है उन्हां लोकां वास्ते जड़े आंदे ने अल्लाह दे नबी गैब जानदे ने, अल्लाह दे नबी दिलां दे राज जानदे ने, ओ इस नालों बड़ी बेशर्मी दी बात और क्या हो सकती है के पाक नबी नू गैब दा इलम है, पाक नबी नू ते दिलां दे राजां दा पता है ते अपनी आयशा दी परेशानी हल क्यों ना कीती। आ फरमांदे आयशा तू सच्ची है, ए लोग झूठ बोलदे ने ए बकवास करदे ने पे आयशा तू ते पाक दा मन है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी कैफियत वे, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दा आलम है वे, आप कदी लौंडी बरीरा दे नाल मशवरे कर देने, ओ दे कोलू पुछ देने ए लौंडी बरीरा तू ते हर वक्त आयशा दे नाल रहनी है, तू ते हर वक्त ही ओ दे नाल उठनी बैनी है, जरा मैनू दस ना के कदी तू मेरी आयशा दे अंदर इंज दा नुक्स वेखिया है, इंज दी कोई गलती वेखी है। ते हजरत बरीरा लौंडी अर्ज कर दियां ने, महबूब सोने आयशा दी उम्र अजे थोड़ी है, आयशा दा बचपना है, सिर्फ मैं इन्ना वेख्या है कि आटा गुन के रख देंदी है, बकरी आके खा जांदी है, इस तू वध के मैं आयशा दे अंदर कोई गल नहीं वेखी। ते मेरे आशा हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ए भी मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी ज़ौज मोहतरमा है, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम इन्हां कोलों पुछदे ने ज़ैनब तू ही दस दे आयशा दे मामले दे
दे अंदर मेरी कोई रहनुमाई करना है। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी बीवी हजरत ज़ैनब अर्ज कर दिया ने महबूब सोने भावे आयशा मेरी सौकने भावे साडा आपस दे अंदर शरीके वाला रिश्ता है पर मैं रब दी कसम उठा के कहनी हाँ आयशा दे अंदर कोई जुर्म नहीं आयशा दे अंदर कोई खराबी नहीं ए लोग झूठ बोलते ने ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम हजरत फरूक आजम रजी अल्लाह ताला अनहु दे नाल मशवरा कर देने ए उमर तू ही दस ना के मेरी आयशा किंज दी है मेरी आयशा दे बारे तू ही कुछ दस दे ते हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अनहु अर्ज कर देने महबूब सोने तुहाडी गल दा जवाब मैं बाद दे अंदर देवांगा पहला मैनू जरा एक गल दा ते जवाब दियो ना आयशा दे नाल निकाह तुसा खुद कीता है या रब दी मर्जी दे नाल कीता है जग्गा दे पीर अली सलाम फरमांदे ने ऐ मेरे उमर मैं ख्वाब दे अंदर वेना सा मैं सुत्ता पिया हुन्ना सा एंजे करेशमी कपड़े जिबरील मेरी ख्वाब दे अंदर लेके आउंदा ओनू कपड़े नू खोलदा विच तस्वीर हुंदी जबरील फरमांदे ने ऐ महबूब सोनिया ऐ जड़ी बीबी ऐ जन्नत दे अंदर भी तवाड़ी बीवी ऐ ते दुनिया दे अंदर भी तवाड़ी बीवी ऐ ए सोनिया दुनिया दे भी तवाड़ी बीवी ऐ ते कल कयामत दे दिन भी तवाड़ी बीवी होगी। मेरे आका फरमांदे ने उमर जदों मैं वेख्या जदों मेरा निकाह आयशा दे नाल होया ते मैनू पता लगा ए ते आयशा ही है जिदी तस्वीर मैनू जबरील ख्वाब दे अंदर विखाया करदे सन ते हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नू फरमांदे ने आका सोनिया अल्लाह दा नबी पाके रब पाके नबी दा बिस्तर पाके नबी दे पाक बिस्तर ते कदी रब गंदी औरत नू आन दी इजाजत नहीं देंदे आका सोने तुवाड़ी आयशा पाके एवें लोग बकवास करदे ने एवें लोग तोमता लांदे ने आयशा दा कसूर कोई ने एक महीना गुजर जांदा है ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दियां परेशानियां वधदियां जा रहियां ने मेरे महबूब दियां टेंशनां वधदियां ने पईयां एक दिन मेरे पाक पैगंबर इस्लाम हजरत आयशा दे घर तशरीफ ले जांदे ने उम्मे रुमान भी बैठियां ने कौन है उम्मे रुमान ते हत्तर वाले आओ इर्द गिर्द तो आन वाले आ किताब सुन्नत दया परवाने आओ कौन है उम्मे रुमान माजे आयशा सिद्दीका रसी अल्लाह ताला अनुखोदी वालदा मोहतरमा है कौन है उम्मे रुमान हजरत अबू बकर सिद्दीक रसी अल्लाह ताला अनुखोदी जोजा मोहतरमा है कौन है उम्मे रुमान सैयद अस्मा रजी अल्लाह ताला अनका दीवाल दा मोहतरमा है कौन है उम्मे रुमान मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी सस मोहतरमा उम्मे रुमान उम्मे रुमान तेरी मैं अजमत तू कुर्बान क्यों ना जावा तेरी मैं रिफत तू कुर्बान क्यों ना जावा ए उम्मे रुमान फौत होई है ते एदी कबर दे अंदर अल्लाह दे नबी खुद उतरे ने मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने दुआ फरमा दिती है तिहत्तर वाले आ कदी गौर ते करया कर ए कोई मामूली जी बात नहीं कि अल्लाह दे नबी किसे कबर दे अंदर उतर जान मेरे आका फरमांदे ने ए कबरा अंधेरे दा घर ने ए कबरा अंधेरे दा घर ने मैं दुआ करना वा अल्लाह इन्हां नू रोशनियां अता फरमा देंदा अल्लाह इन्हां दे नेरे खत्म कर देंदा ते हत्तर वालिया ए कोई मामूली जी बात नहीं ए कोई एजाज थोड़ा ते नहीं
अबू बकर दी बेटी आयशा तेरी मैं अजमत तो कुर्बान जावा। हजरत आयशा दा खानदान है, हजरत आयशा कौन है? जिदा बाप मेरे नबी दा सहाबी है, जिदा दादा मेरे नबी दा सहाबी है, जिदे भाई मेरे नबी दे सहाबी ने, जिदे भांजे मेरे नबी दे सहाबी ने, जिदे भतीजे मेरे नबी दे सहाबी ने। इस खानदान दी अजमत दे क्या कहने, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम सैयदा आयशा दे घर तशरीफ ले आए ने, एंज उम्मे रुमान बैठियां ने, एंज अबू बकर बैठे ने, एक अंसारी औरत आई है ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे ज़ौजा मोहतरमा दे नाल गल्लां करदियां ने पईयां। अबू बकर भी रो रहे ने ते उम्मे रुमान भी रोंदियां ने पईयां, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरमांदे ने, आयशा अगर कोई गलती हो गई है ते अपने रब कोलों माफी मंग लै, ते जिथे प्यार बहुता होए, जिथे मुहब्बत बहुती होए, ओ कोई बंदा जिदे नाल मुहब्बत बहुती होए, जिदे नाल प्यार बहुता होए, ते अगला बंदा सच्चा होए, ते ओ जिदे नाल मुहब्बत बहुती होवे, ओ कोई गल करे ते दुख ज्यादा लगदा है, लोकां दियां गल्लां दा ओना दुख नहीं। हजरत आयशा फरमांदियां ने, आका सोनिया तुसी मेरे बारे इंज दी गल ते ना करो, तुसी इंज दियां गल्लां करदे हो पै। ते हजरत आयशा फरमान लगिया, अम्मा जान तुसी कोई अल्लाह दे नबी दे सामने सफाई पेश करो ना। ते हत्तर चक दे आबासिया इर्दा गिर्द तो आन वाले किताबो सुन्नत दिया परवाने, बेटियां झूठियां भी हो ते मापे सफाइयां पेश कर देंदे ने, बेटियां दागदार भी हो ते मापे छुपा लेंदे ने। एते मेरे पाक नबी दी पाक बीवी है, एते मोमना दी अम्मा लगदियां ने, एते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दी बीवी है, जिदा कसूर भी कोई नहीं, जिदी गलती भी कोई नहीं। फरमांदियां ने, अम्मा तुसी अल्लाह दे नबी को सफाई पेश करो। हजरत अबू बकर नू फरमान लगियां, ऐ अब्बा जान तुसी कोई गल करो अल्लाह दे नबी नाल। ते हजरत अबू बकर फरमान लगे, ऐ बेटा अगर कोई गल होर कुंदी ते मैं दलाइल भी देंदा, मैं सफाइयां भी पेश करदा, ए तेरा ते तेरे मुहम्मद दा मसलाए दे अंदर मैं कोई गल नहीं कर सकदा, ए दे अंदर मैं कोई बात नहीं कर सकदा। इन्नियां गल्लां हुंदियां ने पईयां, ते अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम दी गर्दन मुबारक चुक जांदी है, आप दी पेशानी ते नमूदार होण वाले पसीने दे कतरे इंज डिगदे ने जिंद मोती क्रिया करदे ने। ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने अपना सर उठाया, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे चेहरे ते मुस्कुराहट आने, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दा चेहरा खिलखिला उठे, मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दा चेहरा खुशी दे नाल तमतमा उठे। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, आयशा तैनू मुबारक होवे, रब ने तेरी बरात नाजल कर दिती है। आयशा तैनू मुबारक होवे, रब ने तेरी बरात नाजल कर दिती है। ते मां जी बयान कर दिया ने, मेरी मां उम्मे रुमान कह लगे, आयशा उठ अल्लाह दे नबी दा शुक्रिया अदा करना, उठ अल्लाह दे नबी दा शुक्रिया अदा कर। ते हजरत सदीका जवाब दें दिया ने, मैं क्यों अल्लाह दे नबी दा शुक्रिया अदा करा, मैं ते उस रब दा शुक्रिया अदा करांगी जिन्हें मेरिया सफाइया पेश कर दितिया ने, जिन्हें मेरे ते लगिया तोमता तो दितिया ने। हजरत आयशा फरमाया कर दिया सन के मैं ए ते समझ दी सां के अल्लाह अपने नबी नू दसनगे के तेरी बीवी पाके एदा कोई गुनाह कोई ने, लेकिन मैं कदी जेन दे अंदर ए सोचया भी नहीं सी के रब कुरान बना
के मेरे बारे नाजल फरमा देंगे, जेड़ा कयामत दियां दीवारां तक मेरियां सफाइयां पेश कर दरवेगा, जेड़ा कयामत दियां दीवारां तक मेरे ते लगियां तोमतां नूं तोंदा रवेगा ना। मैं फिर रब दा कुरान पढ़ा, रब्बुल आलमीन फरमांदे ने या निसाइल मुमिनीन, पाक पैगंबर इस्लाम दियां मोमना बीवियां, पाक पैगंबर इस्लाम दियां अजवाजे मुताहिरात जिन्ना दे बारे रब दा कुरान ऐलान करदा है, या निसा अन्नबीये, ए नबी पाक दियो बीवियो, ए नबी पाक दियां अजवाजे मुताहिरात, तुहाडे वर्गियां दुनिया दे अंदर और औरता कोई नहीं। दुआ है अल्लाह सानू मां सिद्दीका दे नाल मुहब्बत प्यार और उन्हां दी इज्जत एहतराम करन दी तौफीक अता फरमाए, और हुजूर अलैहिस्सलाम दे नाल मुहब्बत प्यार और किताब सुन्नत दे मुताबिक जिंदगी बसर करन दी तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।